बात उत्तर प्रदेश आज में सुबह मौसम से की करें काफ़ी तो ज़्यादा राजधानी मौसम लखनऊ ख़राब में हो शनिवार रहा की है सुबह से ही रुक रुक कर बारिश होती रही। कानपुर में भी और बारिश से जगह सुबह से जगह बारिश भी जलभराव की बहुत हो समस्या रही देखी है। गई। मौसम विभाग का किसानों का कहना बहुत है कि नुकसान हो राजधानी रहा है समेत इसमें। पश्चिम और पूर्वांचल के फसल पड़ी हुई ज्यादातर है जिलों खेत में में। रविवार से अगले 2 दिन तक छिटपुट तो बारिश अब होने की देखिए दोस्तों संभावना कि है। हम कर इनमें ही क्या प्रयागराज, सकते हैं। गोरखपुर, देवरिया, वाराणसी, गाजीपुर, आजमगढ़, कुशीनगर, प्रतापगढ़ और कौशाम्बी समेत कुल 50 जिले शामिल हैं।